ये एलजी का स्प्लिट एसी का मदरबोर्ड हमारे पास रिपेयर करने के लिए आया है। इसको हमने निकाल के लेके आए थे कस्टमर के यहाँ से, राइट, खराड़ी से। और ये अभी रिपेयर हो चुका है। ये अभी अच्छे से चल रहा है। इसने कंप्रेसर को सप्लाई भी छोड़ दिया है और ये सही काम कर रहा है। अगर आपको भी आपके एसी में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है और आपको एसी को रिपेयर करना है, एसी में कुछ एरर आ रहा है, CH05 या कोई भी एरर आ रहा है, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपके एड्रेस पे आके आपके घर से मदरबोर्ड निकाल के रिपेयर करके दे देंगे। ओके।